क्या आपको पता है, कठफोड़वा यानी वुडपेकर 1 सेकंड में लगभग 20 बार पेड़ पर चोंच मार सकता है। इतनी तेज चोट के बावजूद इसे दर्द क्यों नहीं होता? क्योंकि इसकी खोपड़ी स्पेशल स्पंज जैसी होती है जो झटकों को सोख लेती है। यानी जहां इंसान बेहोश हो जाए, वहीं कठफोड़वा आराम से अपना काम करता रहता है। अगर ऐसे ही रोचक फैक्ट्स पसंद है तो जरूर फॉलो करें।